Hello everyone, this is Dr. Pragati Rastogi, Department of Zoology, Meerut College, Meerut, and we shall be discussing Trypanosoma. The systematic position of this parasite, this belongs to phylum Protozoa, subphylum Sargomastigophora. Sarcomastigophorans are characterized by the locomotion by pseudopodia or flagella. They belong to superclass Mastigophora. They have a constant body form and flagella is present. Class is Zoomastigophora. Flagella are one or two and no sexual reproduction is present. Order is Kinetoplastida or Kinetoplast is present in these forms and family is Trypanosomatidae and genus is Trypanosoma. Genus Trypanosoma includes several species of wild and domesticated animals in Africa, particularly hoofed animals and human beings. These are mostly transmitted by vectors. Only exception is the sexually transmitted disease in horses. And the common vector is the CC fly or Glossina species, which you can see here. This is the Glossina species. Trypanosoma species are responsible for human African trypanosomiasis or the African sleeping sickness. They also infect wild animals and can be transmitted from these animals to humans, and therefore it is an important zoonotic disease of mankind. Trypanosoma gambiens or the African sleeping sickness. A few species of Trypanosoma are also found in the New World. Like Trypanosoma cruzi is the American trypanosomiasis and it causes Chagas disease. The Chagas disease is prevalent in Central and North South America, Central America and Mexico, and Trypanosoma cruzi is also found in several animals like dogs, cats and rodents, but it is now not known how often infection in these animals are transmitted to humans. These are the trypanosomes are the blood and tissue flagellates. The family Trypanosomatidae infects blood or tissue of man and other animals. They pass through a life cycle in digestive system of their intermediate host or vectors, which are commonly insects. The two genera of pathogenic importance of protozoans are Trypanosoma and Leishmania. And these parasites have well-developed organelles for locomotion and a nuclear apparatus is adapted for special functions other than reproduction. This is the morphological structure of Trypanosoma. As you can see, the body of the Trypanosoma is spindle-shaped and it may vary in shape. It is flagellated. It may be flagellated and some of the stages are non-flagellated. In flagellated stages, the body is elongated and narrow and often it is curved, while in non-flagellated stages, the body of the worm is spherical, round or ovoidal. The nucleus is usually central in position. It is a big nucleus and it is concerned mostly with the nutritive function of the parasite. It is often called trophonucleus. The kinetoplast lies near the base of the flagellum. And it is smaller as compared to nucleus. It is round or rod shaped. Here we can see the kinetoplast anterior or posterior to nucleus. It is round or rod shaped and it may be anterior or antenuclear kinetoplast or posterior or postnuclear kinetoplast. Kinetoplast is necessary for the development of this parasite, this protozoan, in the insect host, but it is not required for multiplication inside the vertebrate host. The flagellum is a thin hair-like structure. It arises from the small basal granule or the basal body near the kinetoplast and it may be absent in some forms. Then there is undulating membrane. Undulating membrane is a flange of protoplasm which is formed by the curvature or the curving of flagellum on the cytoplasm of the parasite or the Trypanosoma, and this it has three or four folds according to the length of the body of the trypanosome. There are several
developmental stages in trypanosomatid flagellates, and they are divided according to the position of the kinetoplast and the position and presence or absence of flagellum. The first one is the amastigote form. It was formerly known as Leishmanial stage, and in this form the kinetoplast lies anterior to the nucleus. The nucleus lies in the posterior part of the cell, and flagellum is absent. There is no external flagella, and examples are genus Leishmania and others. Then is the choanomastigote form. It was formerly known as the barleycorn stage. In this form, the kinetoplast lies anterior to the nucleus. The nucleus lies a bit posterior from the middle of the body. The flagellum arises anterior to kinetoplast, and it comes out of the cell from a cone-shaped capsule. And this is typical of the insect genus Crithidia. The next is the promastigote form. It was formerly known as the leptomonad stage. The kinetoplast and nucleus lie anterior to the nucleus. Antinuclear kinetoplast is present. Example is genus Leptomonas, and the flagellum is long and it comes out of the anterior part of the cell. Then the opisthomastigote. Opisthomastigote stage was formerly known as the trypanosome stage or the trypanomorphic stage. In this form, the kinetoplast lies posterior to the nucleus, and the flagellum also arises from the basal granule posterior to the nucleus. It comes out of the cell from the anterior side. However, it does not form any undulating membrane. And example is genus Herpetomonas, which infects the snakes, and it is absent in flagellates infecting human beings. Then epimastigote stage. It was formerly known as the Crithidial stage. It has the kinetoplast which lies anterior to and close to the nucleus, that is the juxtanuclear kinetoplast. Example are Blastocrithidia and some stages in genus, a short stumpy stage in genus Trypanosoma. Here the flagellum comes out a little behind the anterior end of the cell, and it does not form any undulating membrane. And the trypomastigote form, it is the true trypanosome stage, but the term Trypanosoma is not derived. This term is not derived from the genus Trypanosoma. It has the post-nuclear kinetoplast. Flagellum arises near the kinetoplast from the posterior end of the body. It comes and it forms a undulating membrane and comes out of the cell from the anterior end. The generic characters of genus Trypanosoma. Trypanosomes, they exist as the trypomastigotes in vertebrate host, man and animal. And some like Trypanosoma cruzi assume the amastigote form. Trypanosomes pass their life cycle in two hosts, the vertebrate host and the intermediate host, which is normally insect. Inside the insect host, the trypanosomes, they pass through amastigote stage, then promastigote stage, then epimastigote stage, and then metacyclic stages. The trypanosoma multiplies in all of these developmental stages, and transmission from man to man or animal to animal is by means of blood-sucking insects like Glossina species. After the infective feed, before the insect, the infect cannot directly infect man. Some time must elapse or pass before the insect becomes infective, and any bite before the expiry of this period is non-infective. The infectiveness of an insect depends upon the final development of the metacyclic form of trypomastigotes. There are two main types of development. Pehla hai isme anterior station or the salivaria. Isme jo ingested trypomastigotes hain wo pehle sabse pehle midgut mein ya intestine mein jaate hain aur wahan par thoda develop hote hain aur uske baad they pass into the proventriculus, then they enter the labial cavity and finally into the salivary glands. Aisa hota hai in the Trypanosoma brucei subgroup.
transmission is affected by the bite of the insect. Next is the posterior station or the stercor area. In this form, the injustice trichomastigotes, they develop in the intestine and then they later pass backwards into the hindgut and they pass out with the feces of the insect from the rectum. This type of development occurs in Trypanosoma cruzi and Trypanosoma lewisi. In case of Trypanosoma lewisi, transmission occurs by ingestion of feces of the insects. And in case of Trypanosoma cruzi, the infection occurs by rubbing the fecal matter into the wound, which is caused by the bite of the insects. मतलब अगर insect ने काटा है और वहाँ पे अपनी feces deposit करती है, तो जब अगर कोई वहाँ पे मसलता है या खुजाता है, तो उससे इसकी feces उस wound में चली जाती है, जिसकी वजह से infection हो जाता है. Trypanosomes अधिकतर binary fission के द्वारा multiply करते हैं, यही इनका method of reproduction है. बाइनरी लॉन्जिट्यूडनल फिशन के द्वारा इनमें रिप्रोडक्शन होता है एंड इनिशियली जो सेल डिवीजन इनिशिएट होता है दैट इज बाय द डिवीजन ऑफ काइनेटोप्लास्ट एंड बेसल बॉडी. बेसल बॉडी और काइनेटोप्लास्ट के डिवीजन के बाद न्यूक्लियस डिवाइड होता है. फ्लैजिलम और अंडुलेटिंग मेम्ब्रेन एक सेल के साथ चली जाती है और एक हाफ के साथ जाती है बेसल बॉडी की, जबकि दूसरे सेल में जो बेसल बॉडी का दूसरा भाग है उससे फ्लैजिलम और अंडुलेटिंग मेम्ब्रेन डेवलप होती है. और जो साइटोप्लाज्मिक बॉडी का डिवीजन होता है वो एंटीरियर से पोस्टीरियर साइड की तरफ होता है. मैन में जो ट्रिपैनोसोम्स होते हैं दे कैन बी डिवाइडेड इनटू दीज सब ग्रुप्स, द ट्रिपैनोसोमा ब्रूसियाई सब ग्रुप, ह्यूमन स्ट्रेन, एंड इसके अंदर होते हैं अफ्रीकन ट्रिपैनोसोमियासिस, which are Gambian trypanosomiasis, Rhodesian trypanosomiasis and Zambezi forms of sleeping sickness. Then Trypanosoma cruzii, this is found in South American trypanosomiasis or the Chagas disease, and Trypanosoma rangeli, this is a non-pathogenic trypanosome which is found in the blood of man in Venezuela and sometimes it is also found in Colombia. In case of animals, the trypanosomes are of several types. They can be pathogenic and non-pathogenic. The non-pathogenic trypanosoma include Trypanosoma lewisi in rat, and this is transmitted by rat fleas, whereas the non-pathogenic forms include Trypanosoma brucei animal strain, and this is found to infect wild game and domestic animals of tropical Africa. It is transmitted by Glossina morsitans, and it is known to cause Nagana disease in some of the domestic animals. Next is the Trypanosoma evansi. Trypanosoma evansi is responsible for Surra disease of horse and mules of India. It is transmitted mechanically by a tabanid fly. Then Trypanosoma equipoderm. It causes stallion's disease. This is a venereal disease, or it is spread by coitus or sexually transmitted disease of horses and asses in Europe, America, North Africa, and India. Then Trypanosoma equinum, it causes Maldi cadaras among horses in South America. It is transmitted mechanically by a tabanid fly. This parasite is important because it has no kinetoplast and therefore no insect cycle is there. Then Trypanosoma bivax and Trypanosoma congolenari, it causes disease in cattle. It is transmitted by CC fly. Coming to the Trypanosoma brucei. This Trypanosoma brucei is responsible for African trypanosomiasis in man and also for Nagana disease in domestic animals. This parasite was discovered by David Bruce in 1890. Later, Ford and Dutton discovered the trypanosome which caused disease in man in Gambia in 1902. And in Rhodesia, it was discovered by Stephens and Phantom in 1909. Based on the clinical epidemiological pattern of the African trypanosomiasis, this disease was classified into Gambian trypanosomiasis, Rhodesian trypanosomiasis, or sleeping sickness. It was caused by trypanosomes called Trypanosoma gambiens and Trypanosoma
rhodesians respectively. But however, later it was realized that this species comprises of this subgroup, Trypanosoma brucei. It consists only of a single species containing various strains or the local strains or subspecies. Species with various host specificity, अलग अलग जगह पे अलग अलग host specificity होती है और virulence भी accordingly होता है. जो animal strain है इसमें earlier it was restricted to type species Trypanosoma brucei. ये Africa की जो CC belt है throughout उसमें बहुत अच्छे से widespread है, लेकिन ये जो animal strain है this does not infect man and this only infects the wild game animals like deer, antelope, etc. And ये जो adapted animals हैं, they do not in animals में इनका adaptation इतना अच्छा है कि they do not produce any harm to these game animals. उनको कोई नुकसान नहीं होता है. जबकि जो human strain है, जिसको पहले Trypanosoma gambiens और Trypanosoma rhodesiens कहा जाता था, ये उतना ज़्यादा widespread नहीं है. लेकिन फिर भी इसकी तीन फॉर्म्स हैं जो रिकॉग्नाइज्ड हैं. सबसे पहला है रोडिसियन स्लीपिंग सिकनेस, ये बहुत एक्यूट डिजीज है. गैम्बियन स्लीपिंग सिकनेस, ये उतना एक्यूट नहीं है और ये एक क्रोनिक डिजीज है. और जाम्बेजी स्लीपिंग सिकनेस, ये क्रोनिक है लेकिन इसके जो सिम्टम्स हैं वो एक्यूट रोडिसियन टाइप की तरीके से होते हैं. जो हैबिटेट होता है Trypanosoma brucei का, ये कनेक्टिव टिश्यूज में रिजाइड करते हैं और वहीं पे ये बहुत तेजी से मल्टीप्लाई होते हैं और बहुत ज्यादा क्वांटिटीज में ग्लूकोज को इनटेक करते हैं, बहुत ज्यादा ग्लूकोज कंज्यूम करते हैं. लेटर दे इन्वेड द रीजनल लिम्फ नोड, जो साइट ऑफ बाइट है उसके आसपास के लिम्फ नोड्स को इन्वेड करते हैं. उसके बाद लिम्फेटिक चैनल्स के द्वारा ये ब्लड स्ट्रीम में आ जाते हैं. जब ये ब्लड स्ट्रीम में आते हैं तब इनके जो पैरासिटिक एफ्लिक्शन हैं वो डेवलप होती हैं या क्लिनिकल सिम्टम्स डेवलप होते हैं. और फाइनल इनका डेस्टिनेशन जो होता है वो ब्रेन में होता है. एंड ये नोट हमें करना चाहिए, ये याद रखना चाहिए कि जो अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस है दिस इज द डिजीज ऑफ सेंट्रल नर्वस सिस्टम और ब्रेन. अगर ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन की हम बात करते हैं तो क्रोनिक गैम्बियन स्ट्रेन जो है वो ज्यादा प्रचलित है वेस्ट अफ्रीका में, गैम्बिया से लेकर कॉन्गो तक, सेंट्रल अफ्रीका में और कुछ स्कैटर्ड एरियाज में ईस्ट अफ्रीका के, पर्टिकुलरली युगांडा में. जबकि जो एक्यूट रोडिसियंस स्ट्रेन है वो केवल ईस्ट अफ्रीका में एंडेमिक है, पर्टिकुलरली तंगानिका, युगांडा, जाम्बिया, रोडिसिया एंड मलावी में. क्रोनिक जाम्बेजी स्ट्रेन जो है उसकी पैथोलॉजी गैम्बियन स्ट्रेन के जैसी होती है और ये प्रेवलेंट होती है बोत्सवाना में, रोडिसिया, जाम्बिया एंड पोर्टुगीज ईस्ट अफ्रीका. एक्यूट जाम्बेजी स्ट्रेन जो है वो रोडिसियन स्ट्रेन को रिजेंबल करती है और ये पाई जाती है तंजानिया, युगांडा एंड केनिया में. मॉर्फोलॉजी हम डिस्कस कर चुके हैं, फिर भी ये स्पिंडल शेप बॉडी होती है ऑर्गेनिज्म की. इसका जो पोस्टीरियर एंड होता है वो ब्लंट होता है जबकि जो एंटीरियर एंड है वो पॉइंटेड होता है. न्यूक्लियस इज लार्ज एंड ओवल और सेंट्रल होता है पोजीशन में. काइनेटोप्लास्ट इसमें काफी छोटा होता है और वो न्यूक्लियस के आगे होता है. सॉरी, द काइनेटोप्लास्ट इज प्रेजेंट एट द पोस्टीरियर एंड ऑफ द बॉडी. The flagellum starts from the posterior end and it curves around the body in the form of undulating membrane. और undulating membrane जो है वो 4 से 5 fold तक लेती है according to the length of the body. और ये बहुत ही actively motile या mobile flagellate है. Trypanosoma brucei में polymorphism भी देखा जाता है. दो main forms होती है, एक होती है short stumpy form जिसमें कि external flagella नहीं present होता है और दूसरी होती है long slender form. जो शॉर्ट स्टम्पी फॉर्म होती है इसमें क्योंकि फ्री फ्लैजेला नहीं है और अगर प्रेजेंट भी है तो बहुत छोटा होता है. इसकी लंबाई होती है लगभग 10 माइक्रोन और इसकी जो विड्थ या ब्रेथ है वो है 5 माइक्रोन. जबकि जो लॉन्ग स्लेंडर फॉर्म है इसमें लॉन्ग कॉन्स्पिकुअस फ्लैजेलम प्रेजेंट होता है जो लकी लगभग और साइज इसका होता है 20 माइक्रोन लंबा और लगभग 3 माइक्रोन इसकी चौड़ाई या विड्थ होती है. इन दो फॉर्म्स के बीच में एक इंटरमीडिएट फॉर्म भी ऑब्जर्व की जाती है. इंटरमीडिएट फॉर्म का साइज थोड़ा छोटा होता है और इसकी चौड़ाई भी
तीन से पांच माइक्रोन के बीच में होती है और इसका फ्लैजेलम जो है वो अंड्यूलेटिंग मेम्ब्रेन बनाता है, लेकिन दो से तीन इसमें बेंड्स या फोल्ड्स आते हैं और बाहर सेल के बाहर ये बहुत कम निकला रहता है। स्लेंडर फॉर्म जो है वो जब बाइट होता है इंसेक्ट का उसके बाद सबसे पहले स्लेंडर फॉर्म अपीयर होती है एंड लेटर जब इन्फेक्शन सेटअप हो जाता है बॉडी में अच्छी तरह से एस्टैब्लिश हो जाता है तो वाया इंटरमीडिएट फॉर्म इट गिव्स राइज टू द शॉर्ट स्टम्पी फॉर्म। लाइफ साइकिल की बात करें तो जो शॉर्ट स्टम्पी फॉर्म है दिस इज रेडी फॉर द इंसेक्ट टू बी टेकन अप, और जब ह्यूमन बींग्स में ये शॉर्ट स्टम्पी फॉर्म्स डेवलप हो जाती हैं दे एंटर द पेरिफेरल ब्लड स्ट्रीम एंड ये शॉर्ट स्टम्पी फॉर्म्स को जब सीसी फ्लाई अपनी ब्लड मील के लिए आती है ह्यूमन बींग्स में या वर्टिब्रेट होस्ट में तो ये इनोक्युलेटिव मेथड से साथ में सलाइवा के साथ मिक्स होकर के ये इंजेस्ट कर लेती है विच गो इन टू द गट ऑफ द इंसेक्ट एंड देन दे व्हेन डिवाइड बाय बाइनरी मल्टीप्लीकेशन और बाइनरी फिशन प्रोसाइक्लिक ट्राइकोमेस्टिगोट्स आर कन्वर्टेड टू एपीमेस्टिगोट्स एंड एपीमेस्टिगोट्स आर कन्वर्टेड टू मेटासाइक्लिक ट्राइकोमेस्टिगोट्स विच आर सिमिलर टू द इंटरमीडिएट फॉर्म्स। और जब ये प्रोवेंट्रिकुलर से होते हुए सलाइवरी ग्लैंड में आ जाते हैं लगभग 14-15 दिन के बाद तब ये अब अगर ये इंसेक्ट किसी ह्यूमन बींग को या वर्टिब्रेट होस्ट को बाइट करती है फॉर ब्लड मील दिस ट्रांसफर्स द मेटासाइक्लिक ट्राइकोमेस्टिगोट्स इन टू द ब्लड फ्रॉम हेयर द लॉन्ग स्लेंडर फॉर्म्स डेवलप and then they divide by binary division and through intermediate forms the stumpy forms develop and the cycle continues in this manner. We can understand the process by this chart. Sabse pehle metacyclic stages jo ki infective form hai trichomastigotes ki man or vertebrate host mein ye development hota hai to infective forms hai trichomastigotes ki ye introduce hoti hain by the bite of infected glossina into the vertebrate host. इसके बाद ये जो metacyclic stage है this will develop into the long slender form और ये multiply करती है binary longitudinal fission के द्वारा at the site of inoculation. उसके बाद जब short stumpy form आ जाती है बीच में intermediate form आती है फिर short stumpy form आती है और इसके बाद ये lymphatic channel से होते हुए ये blood stream में आ जाते हैं. This results in parasitemia or the onset of symptoms, clinical symptoms of trypanosomiasis. जब ये blood में आ जाते हैं तो ये trichomastigote short stumpy forms ये these are taken up by the CC fly host along with the blood meal. Then जब ये ingest कर लेती है short stumpy forms को trichomastigote के तो ये morphologically change होते हैं midgut में जाकर के they change into the long slender form. ये posterior end में चले जाते हैं of the gut and then into the extra peritrophic space. ये जो extra peritrophic space है ये space है between the peritrophic membrane and the epithelial cells of the gut. लगभग 15 दिन के बाद ये trichomastigotes यहाँ से escape होते हैं from the anterior end of this peritrophic space they escape and enter into the lumen of the proventriculus. Ab ye proventricular form jo hai this is same as the in morphology as the form which was present in the midgut. Proventriculus se ye chale jate hain into forward ye aage ki taraf transfer hote hain they enter the buccal cavity और उसके बाद ये हाइपोफेरिंग्स में जाते हैं इवेंचुअली साइट ये चले जाते हैं सलाइवरी ग्लैंड में एक ओपनिंग के द्वारा सलाइवरी डक्स की ओपनिंग के द्वारा ये सलाइवरी ग्लैंड में जाते हैं और वहां से दे एंटर द वर्टिब्रेट होस्ट व्हेन द इंसेक्ट बाइट्स द वर्टिब्रेट होस्ट. जो इस कंप्लीट डेवलपमेंट या मेटामॉर्फोसिस के लिए टाइम रिक्वायर्ड है दैट इज अबाउट 20 डेज फॉर सीसी फ्लाई. तो पहली बाइट के बाद सीसी फ्लाई 20 दिन के बाद दोबारा से इन्फेक्टिव हो जाती है. सीसी फ्लाई अपनी पूरी लाइफ के लिए इन्फेक्टिव हो जाती है और ये जो इसका लाइफ टाइम का पीरियड है दैट इज अराउंड 185 डेज. लेकिन अभी तक कोई ऐसा एविडेंस नहीं है कि कोई हेरिडिटरी ट्रांसमिशन हो रहा हो ट्रिपैनोसोमा का सीसी फ्लाई से उसके लार्वा में या एग्स में. सीसी फ्लाई
रिप्रोडक्शन के बाद एक सिंगल लार्वा प्रोड्यूस करती है एक समय में, और पूरे लाइफ स्पैन में लगभग 6 से 12 लार्वे ये प्रोड्यूस करती है। तो इसका रिप्रोडक्टिव रेट बहुत ज्यादा लिमिटेड है। इफ यू टॉक अबाउट द ट्रांसमिटिंग एजेंट्स और वैक्टर्स एंड रिजर्वॉयर ऑफ इन्फेक्शन, तो सीसी फ्लाई फीड्स ऑन ब्लड ऑफ एनिमल्स एंड मैन। एनिमल स्ट्रेन जो ट्रिपैनोसोमा ब्रूसियाई है वो ग्लॉसिना मॉर्सिटेंस के द्वारा स्प्रेड होती है। ये स्प्रेड होती है वाइल्ड गेम एनिमल्स में और डोमेस्टिक एनिमल्स में। ग्लॉसिना स्पीशीज जो है दीज आर शेड एंड मॉइस्चर लविंग, ये जो पानी के स्रोत होते हैं उनके आसपास पाई जाती है, चाहे वो रिवर हो कोई स्ट्रीम हो उसके आसपास जो झाड़ या पेड़ होते हैं उनके उसमें पाई जाती है, इस वजह से इनको रिवराइन स्पीशीज कहते हैं। और फॉरेस्ट की एजेस हो सकती हैं, गैलरी फॉरेस्ट हो सकते हैं, और नॉर्मली अपने ब्रीडिंग ग्राउंड से बहुत ज़्यादा दूर नहीं जाती हैं। दूसरी तरफ जो ग्लॉसिना पैलपैलिस है ये अपना ब्लड मील जो ओब्टेन करती है फ्रॉम रेप्टाइल्स, बर्ड्स एंड मैन। एंड ग्लॉसिना टैकिनोइडिस फीड्स ऑन ब्लड ऑफ मैमल्स, और इसका जो प्रेफरेबल होस्ट है दैट इज एंटीलोप। एनिमल रिजर्वायर ग्लॉसिना टैकिनोइडिस वाली स्ट्रेन के लिए बहुत ज़्यादा नोन नहीं है। डोमेस्टिक पिग्स को माना जाता है कि दे आर नोन टू हार्बर द स्ट्रेन, बट इट इज़ नॉट कन्फर्म्ड। ट्रिपैनोसोमा गैम्बियन स्ट्रेन के लिए मैन हिमसेल्फ इज द रिजर्वायर। रोडिसियन स्ट्रेन के लिए जो वैक्टर्स हैं ट्रिपैनोसोमा ब्रूसियाई, ट्रिपैनोसोमा मॉर्सिटेंस, सॉरी ग्लॉसिना मॉर्सिटेंस, ग्लॉसिना स्विनर्टोनी, ग्लॉसिना पैलीडाइप्स, ये फ्लाइज जो हैं बहुत सारी स्पीशीज गेम एनिमल्स की बहुत सारी स्पीशीज के ऊपर फीड करती हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट रिजर्वायर है दैट इज द बुशबक एंटीलोप ट्रैगीलेफस स्क्रिप्टस। एंड बिकॉज दिस एंटीलोप लिव्स इन क्लोज प्रॉक्सिमिटी टू मैन, देयरफॉर इट फॉर्म्स एन इम्पॉर्टेंट लिंक बिटवीन ग्लॉसिना एंड मैन। जाम्बेजी एंड स्पोराडिक रोडिजियन डिजीजेस आर स्प्रेड बाई दिस मीन्स, जबकि जो एपिडेमिक रोडिजियन स्ट्रेन है दिस इज स्प्रेड बाई डायरेक्ट मैन फ्लाई मैन ट्रांसमिशन। डोमेस्टिक कैटल्स माइट ऑल्सो एक्ट एज रिजर्वायर ऑफ इन्फेक्शन। जो नॉन रिवराइन स्पीशीज है ग्लॉसिना मॉर्सिटेंस, ये ज़्यादा ओपन सवानाज जो अफ्रीकन सवानाज होते हैं वहाँ पर पाई जाती है, और कुछ नदियों के किनारे भी पाई जाती है। एंड this glossina morsitans they have a habit of following the moving game or moving object, matlab apne object ka ye peecha karti hai, host ka peecha karti hai, aur jab ye rest iska host rest pe aata hai to us samay ye wahan se bhat karke kuch jo nearest shady place hota hai wahan pe it hides। mode of infection jo hai both male and female glossina species they feed on the vertebrate blood and therefore they are infective and they introduce trypanosoma through inoculative method। and these flies they bite during daylight, adhiktar early morning or late evening mein। to trypomastigotes jo metacyclic stage hai wo saliva ke sath mix ho kar ke ye blood stream mein subcutaneous pool of blood mein ye mix ho jati hai, aur ye parasites jo tissue spaces hain wahan par चिपक जाते हैं, ये एंटेंगल हो जाते हैं वहाँ पर, और इनमें से कुछ डायरेक्टली ब्लड स्ट्रीम में भी जा सकते हैं। इनिशियली जो ट्राइकोमैस्टिगोट्स हैं वो उसी टिश्यू स्पेस में ग्रो करते हैं और डिवाइड करते हैं। एंड यहाँ पर क्योंकि हो सकता है मुख्यतः ये शायद एंटीबॉडीज के रिएक्शन से भी बच जाते हैं। ट्राइकोमैस्टिगोट्स जब सबक्यूटेनियस कनेक्टिव टिश्यू में होते हैं तो इसकी वजह से होस्ट का रिस्पॉन्स दो प्रकार से आता है। सबसे पहला है कि नॉन स्पेसिफिक इम्यूनोग्लोबुलिन या नॉन स्पेसिफिक एंटीबॉडीज जनरेट होती हैं, एंड बिकॉज दीज आर नॉट केपेबल ऑफ सेंसिटाइजिंग द एंटीजन तो इनका कोई बहुत ज़्यादा रोल नहीं होता है। एंटीबॉडीज जो होती हैं ये एक्जो एंटीजन ट्राइकोमैस्टिगोस जो सीक्रीट करते हैं उसके प्रभाव से ये एंटीबॉडीज बनती हैं। दूसरा है जो साइट ऑफ इन्फेक्शन है this is infiltrated by macrophages white blood cells, therefore jo isme mukhya role hai host defense mein wo cellular defense mechanism ka hai jo ki ek dominant role play karta hai isme host defense mechanism mein। coming to the pathogenic lesions, isme jo
ट्रिपैनोसोमा है इसकी वजह से सीवियर डैमेज होता है पेरिवैस्कुलर कनेक्टिव टिश्यू का, कोलेजन फाइबर्स के जो बंडल हैं वो डिस्टर्ब हो जाते हैं, फाइब्रोब्लास्ट भी काफ़ी हद तक डिस्ट्रॉय होते हैं। जो इसके जख्म या घाव हैं मेनली वो लिम्फ नोड्स में बनते हैं और सेंट्रल नर्वस सिस्टम में बनते हैं। सेंट्रल नर्वस सिस्टम में ग्लियल सेल्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, सेरिब्रल पेरिवैस्कुलर स्पेसेस जो होते हैं वो कफ हो जाते हैं। कफ होने का मतलब है कि वो जैम हो जाते हैं, यहाँ पे बहुत ज़्यादा मोनोन्यूक्लियर सेल्स जो हैं क्योंकि सेलुलर डिफेंस मैकेनिज्म एक्टिव हो जाता है तो मोनोन्यूक्लियर सेल्स बहुत ज़्यादा यहाँ पे इन्फिल्ट्रेट करते हैं जिसकी वजह से वो उनकी कफिंग हो जाती है, इसको कहते हैं पेरिवैस्कुलर कफिंग। और जब ये वेसल्स बहुत ज़्यादा इनमें ये जम जाते हैं मोनोन्यूक्लियर सेल्स तो वहाँ पर फिर थक्के जमने शुरू हो जाते हैं, थ्रोम्बोसिस शुरू हो जाता है और सेरिब्रल सॉफ्टनिंग भी हो सकती है इसकी वजह से। कोरोइड प्लेक्सस जो है वो बहुत ज़्यादा कंजेस्ट हो, उसमें कंजेशन हो जाता है और मोनोसाइट्स के इनफिल्ट्रेशन की वजह से जिसमें कि बहुत ज़्यादा पैरासाइट्स जो हैं वो एनगल्फ रहते हैं। हैवी सेलुलर इन्फिल्ट्रेशन ऑफ लेप्टोमेनिंजेस, लेकिन ब्रेन सब्सटेंस में इन्फिल्ट्रेशन नहीं हुआ हो पाता है इतना। लिम्फ नोड्स में भी कंजेशन होता है, हेमोरेजेस होते हैं, कैपिलरीज ब्रेक डाउन हो जाती हैं और प्रोलिफरेशन होता है मैक्रोफेज सेल्स का। प्रोलिफरेशन मीन्स डिवीजन ऑफ मैक्रोफेज सेल्स, अर्ली स्टेजेस में ये होता है जबकि जो लेटर स्टेज होती है इन्फेक्शन की वहाँ पे डीजेनरेटिव चेंजेस होते हैं और एक्सटेंसिव फाइब्रोसिस भी डेवलप हो जाता है। अगर इसकी क्लिनिकल पैथोलॉजी की हम बात करें तो ब्लड में ल्यूकोसाइटोसिस बहुत ज़्यादा हो जाता है, दैट मीन्स देर इज अ इंक्रीज इन द नंबर ऑफ वाइट ब्लड सेल्स और उसमें पर्टिकुलरली मोनोसाइटोसिस होता है, मोनोसाइट्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। दूसरी तरफ एनीमिया होता है और क्योंकि गामा ग्लोबुलिंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं जिसके प्रभाव से इरिथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट भी बढ़ जाता है और सीरम एलडीआई टेस्ट जो है वो पॉजिटिव आता है। और उसके अलावा ऑटो एग्लूटिनेशन भी होता है रेड ब्लड सेल्स का। जबकि सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड की अगर हम बात करते हैं तो सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड में प्रेशर बढ़ जाता है और सेल काउंट भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, 50 to 100 पर मिलीमीटर क्यूब सेल काउंट हो जाता है, जबकि जो प्रोटीन कंटेंट है दैट इंक्रीजेज टू अप टू 100 to 150 मिलीग्राम परसेंट। ग्लोबुलिन कंटेंट बढ़ने की वजह से टेमेटिक टाइप ऑफ कोलोइडल गोल्ड का प्राप्त होता है और पैरासाइट्स जो है वो सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड अगर किसी प्रकार से उसका एस्पायरेट आप प्राप्त कर सकते हैं तो वहाँ पर पैरासाइट्स आपको मिल सकते हैं। क्लिनिकल फीचर्स में सबसे पहला एक हिस्ट्री होती है कि सीसी फ्लाई ने बाइट किया है एंड देयर माइट बी सम हिस्ट्री ऑफ ट्रैवल टू अफ्रीका, सम पार्ट्स ऑफ अफ्रीका। और जो साइट ऑफ इनोक्यूलेशन होता है ट्राइकोमास्टिगोट्स का, इट इज इंट्रोड्यूस्ड बाय द बाइट ऑफ इन्फेक्टेड सीसी फ्लाई और वहाँ पर एक ट्रिपैनोसोमल कैंकर या एक फोड़ा टाइप का डेवलप हो जाता है। ये बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, पेनफुल होता है, इसमें पस जैसा भी पड़ जाता है और इसमें अगर इसको हम इससे यहाँ से हम कुछ फ्लूड लें तो इट विल शो और इट विल डिमॉन्स्ट्रेट एक्टिवली डिवाइडिंग ट्राइकोमास्टिगोट्स, लेकिन ये एक या दो हफ्ते में अपने आप ही खत्म हो जाता है, सबसाइड हो जाता है। जबकि रोडेशियन फॉर्म में सिम्टम्स जो हैं एक या दो हफ्ते के भीतर आ जाते हैं बाइट के, और गैम्बियन और जैम्बेजी फॉर्म में इंसेक्ट बाइट के लगभग एक साल बाद तक भी सिम्टम्स आ सकते हैं। तो ट्रिपैनोसोमियासिस में सबसे पहले इन्फेक्शन होता है ब्लड स्ट्रीम का, उसके बाद एनलार्जमेंट होता है लिम्फ नोड्स का। अर्ली रोडेशियन फॉर्म में there can be high fever accompanied with severe headache and loss of nocturnal sleep and feeling of oppression. ek erythematous rash ya lal chakatte pad sakte hain on chest and shoulders, lekin kyunki skin color dark hota hai african people ka adhikar to usme ye bahut zyada obvious ya bahut zyada dikhai nahi deta hai. lymph nodes enlarge ho jati hain gambian disease mein aur central nervous system ka jo invasion hai wo fast काफ़ी फास्ट होता है रोडेशियन फॉर्म में, क्योंकि यहाँ पे सेंट्रल नर्वस सिस्टम इन्वॉल्व होता है तो उसमें मेनिंजो एनसेफेलाइटिस है, दैट मीन स्वेलिंग ऑफ द मेम्ब्रेन्स ऑफ ब्रेन, और इसकी वजह से फिर क्लासिकल स्लीपिंग सिकनेस डेवलप हो जाती है जो फाइनल स्टेज होती है। इसमें पेशेंट जो है वो बहुत कमज़ोर हो जाता है,
और उसमें माल न्यूट्रिशन के बहुत साइंस डेवलप हो जाते हैं। इन जिन पेशेंट्स में ट्राइपोमैस्टिगोट्स मिल गए हैं, दिस इज फॉर श्योर कि द पेशेंट विल डाई सूनर और लेटर अगर उसको प्रॉपर ट्रीटमेंट ना मिले। तो रोडिजियन डिजीज में जो डेथ होती है वो थोड़ी जल्दी होती है, जबकि जाम्बेजी और गैम्बियन डिजीज में पेशेंट जो है कई साल तक सर्वाइव कर सकता है। जाम्बेजी डिजीज में कई बार पेशेंट अपना इन्फेक्शन को ओवरकम भी कर लेता है नेचुरली, एंड देन द पेशेंट एक्ट्स एज द हेल्दी कैरियर। लेबोरेटरी डायग्नोसिस के लिए ये कोई भी एक तरीका अपनाया जा सकता है। तो पेरिफेरल ब्लड आप ले करके और उसकी स्लाइड्स बना सकते हैं, या फिर बोन मैरो ले सकते हैं फ्रॉम द स्टर्नम, स्टर्नल पंक्चर करके वहां से बोन मैरो ले करके उसकी स्लाइड बना सकते हैं, या फिर स्वोलन पोस्टीरियर ये गर्दन के पीछे जो सर्वाइकल लिम्फ नोड्स होती हैं वहां से एस्पायरेट्स लेकर के उनकी स्लाइड बनाई जा सकती है, या सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूड जो कि लंबर पंक्चर से आप ले सकते हैं। और इसमें डायरेक्ट माइक्रोस्कोपिकल एग्जामिनेशन हो सकता है अनस्टेन्ड और स्टेन्ड फिल्म्स का, या इनको कल्चर कर सकते हैं, या फिर एनिमल में किसी गेम एनिमल में या किसी डोमेस्टिक एनिमल में इनोक्यूलेट करके इनको देखा जा सकता है। अगर पैरासाइट्स बहुत कम है और ब्लड फिल्म में नहीं देख पा रहे हैं तो उसके लिए थिक फिल्म या कंसेंट्रेशन मेथड्स को यूज किया जाता है। माइक्रोस्कोपिकल एग्जामिनेशन जो है एक यूजफुल टूल है रोडिसियन फॉर्म में, जबकि जाम्बेजी और गैम्बियन फॉर्म में ऑर्गेनिजम्स को आइसोलेट किया जा सकता है बाय इनोक्यूलेटिंग इन द ब्लड, इनोक्यूलेटिंग द ब्लड फ्रॉम द पेशेंट इन टू रैट्स और माइस। माइक्रोस्कोपिकल एग्जामिनेशन ऑफ जूस ऑब्टेन फ्रॉम स्वोलन लिम्फ नोड्स में डिमॉन्स्ट्रेट पैरासाइट्स इन अर्ली केसेस ऑफ गैम्बियन डिजीज, जबकि अगर सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड का को सेंट्रीफ्यूज करके उसको एग्जामिन करें तो भी तो लेट केसेस में गैम्बियन डिजीज के लेट केसेस में आप इसको डिमॉन्स्ट्रेट कर सकते हैं। और वेट प्रिपरेशन बना सकते हैं ब्लड से या टिश्यू फ्लूड से, जिसमें कि ट्राइपोमैस्टिगोट्स कैन बी सीन मूविंग एक्टिवली इन द सेल्स और IgM लेवल्स ऑफ द सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड भी यहाँ पे बढ़ जाता है। सीरोलॉजिकल टेस्ट में इम्यूनोग्लोबुलिन M का लेवल जो है, क्योंकि ये बहुत हाई लेवल पे आ जाता है बाकी प्रोटोजोन इन्फेक्शन के मुकाबले में, तो अगर IgM लेवल को अगार जल प्रेसिपिटेशन के माध्यम से या इनडायरेक्ट फ्लोरोसेंट एंटीबॉडी टेस्ट के माध्यम से हम देखें तो ट्रिपैनोसोमा ब्रूसिया रोडियंस में रैट्स में, और कॉम्प्लीमेंट फिक्सेशन टेस्ट एक किसी स्टेबल एंटीजन के साथ हम इसको देख सकते हैं। ट्रिपैनोसोमा के ट्रीटमेंट के लिए जो ड्रग्स हैं वो हैं सुरामीन एंड पेंटामिडीन। ये अर्ली एक्यूट इन्फेक्शन के लिए दी जाती हैं, लेकिन चूंकि ये ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस नहीं कर सकती हैं तो एक दफ़ा अगर सेंट्रल नर्वस सिस्टम में ये इन्फेक्शन पहुंच गया है तब आपको आर्सेनिक कंपाउंड्स लेने पड़ेंगे। आर्सेनिक कंपाउंड्स हो सकते हैं ट्रिपारसामाइड, मिलारसन, मिलारसाप्रॉल या इसका जो ब्रांड नेम है वो है मेलबी एंड ट्राई मिलारसन, ये वाटर सॉल्यूबल है। मिलारसाप्रॉल जो है ये अब ट्रिपारसामाइड की जगह इसको दिया जाता है, और इसके अलावा नाइट्रोफ्यूराजोन या फ्यूरासिन ये ओरल ट्रिपैनोसाइड है, इसको भी यूज किया जा सकता है अगर कोई आर्सेनिक के प्रति रेजिस्टेंट है या उसको एलर्जी है तो उसमें इसको यूज किया जा सकता है। प्रोफाइलिक्सिस और प्रिवेंशन ऑफ द डिजीज, इसके लिए सबसे पहला जो मेथड है दैट इज डिस्ट्रक्शन ऑफ द हैबिटेट ऑफ वेक्टर। लेकिन अगर हम हैबिटेट को डिस्ट्रक्ट करते हैं तो इकोलॉजिकल बैलेंस बिगड़ जाता है, इस वजह से इंसेक्टिसाइड्स आर यूज्ड। देन देयर इज गेम डिस्ट्रक्शन प्रोग्राम टू एलिमिनेट द ब्लड मील ऑफ द फ्लाई। गेम डिस्ट्रक्शन अगर हम करते हैं मतलब डियर और एंटीलोप्स को अगर हम मारते हैं तो उसमें भी इकोलॉजिकल बैलेंस डिस्टर्ब हो जाता है, और साथ ही साथ इकोलॉजिकल बैलेंस डिस्टर्ब होने के साथ इसका कोई असर ह्यूमन स्लीपिंग सिकनेस पे नहीं पड़ता है। तो आइसोलेशन ऑफ ह्यूमन पॉपुलेशन फ्रॉम एरियाज नोन टू हार्बर इन्फेक्टेड गेम्स एंड ट्रीटमेंट ऑफ ऑल इन्फेक्टेड ह्यूमंस, ये एक ज्यादा सही अप्रोच है और ये इंपॉर्टेंट है गैम्बियन डिजीज के केस में। और कीमो प्रोफाइलैक्सिस, पेंटामिडीन इज इफेक्टिव अगेंस्ट गैम्बियन डिजीज, एक इसका सिंगल इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन दिया जाता है एट द रेट ऑफ 4 mg पर किलोग्राम बॉडी वेट ऑफ द होस्ट, और ये 6 महीने के लिए एक प्रिवेंटिव वैक्सीन की तरह काम करता है। And for this, I have referred to Parasitology and Medical Zoology, Rastogi publications. And